السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صدق الله العظيم. تمام قسم کی تعریفیں و بڑائی و بزرگی و مجد و عظمت اللہ رب العزت کے لیے ہے جو ہمارا حقیقی مالک ہے, حقیقی خالق ہے, حقیقی مدبر ہے. لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو سرور کائنات فخر موجودات احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر, جنہیں اللہ تعالیٰ نے سارے کائنات کے لیے رحمت بنا کر مبعوث کیا. میں سب سے پہلے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جس طرح ہمیں اس مبارک مجلس میں ان مبارک موضوعات کے ساتھ ان مبارک چہروں کے ساتھ جمع کیا ہے, اسی طرح ہمیں جنت الفردوس میں جمع کریں. آمین یا رب العالمین. اور میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہماری محنتوں کو قبول فرمائے, ہماری نمازیں, ہماری تلاوتیں, ہمارے روزے, ہمارے اذکار اللہ قبول فرمائے, اور اللہ تعالی ہماری گردنوں کو جہنم سے رہا کروائیں. آمین یا رب العالمین. عزیز دوستو, ہم پچھلے کئی مجلسوں سے معجزات کے متعلق گفتگو کرتے ہوئے چلے آ رہے ہیں. ہم نے انبیاء علیہ السلام سے ثابت شدہ معجزات کی تفصیل سنی, اور آج کی مجلس میں ہم انشاءاللہ جو ہم کل کی مجلس میں شروع کیے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات, اسے لے کر بات آگے بڑھانے والے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کئی قسم کے معجزات تھے. آج ہم جس قسم کی معجزات کو دیکھنے والے ہیں ان کا تعلق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا سے تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیمار آتے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے حق میں دعا کرتے تو فوراً ایک چمتکار دیکھتے, فوراً معجزہ دیکھتے کہ ان کی بیماری جاتی رہتی ہے. اسی قسم کے چند معجزات آج ہم آپ کے سامنے پیش کرنے والے ہیں. اس تعلق سے سب سے پہلے معجزہ جو ہم آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتے ہیں وہ ایک واقعہ ہے جنگ خیبر کے اندر. ہم جانتے ہیں ہجری 7 میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں کے ساتھ لڑائی لڑی. یہودی جو مدینہ میں رہتے تھے انہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پہلے مدینے سے نکال دیا, ان کے غداری کی وجہ سے, بے وفائیوں کی وجہ سے, اور ان کے چال بازی دھوکے کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میں سے بعض قبائل کو مکمل طور پر ختم کر دیا, اور بعض قبائل کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے سے باہر نکال دیا. اب جو لوگ مدینے سے باہر نکل گئے وہ سب خیبر کے ایک علاقے میں جمع ہو گئے. خیبر یہ مدینے سے 150 کلومیٹر کے فاصلے میں پڑتا ہے. یہاں اس زمانے میں بڑے بڑے ایوانے تھے, بڑے بڑے پیلس تھے, لگ بھگ ان کی تعداد 14 کی تھی, 14 پیلسز تھے. وہاں اس پار یہودی رہا کرتے تھے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 7 ہجری میں یہ پروگرام بنایا کہ مکمل طور پر یہودیوں کو خیبر سے نکال دیا جائے, کیونکہ ان کا خیبر میں ہونا انتہائی دشوار کن اور مصیبت ہے, کیونکہ یہ خاموش نہیں رہیں گے, یہ آس پاس کے قبائل کو چھیڑیں گے, اور خامخواہ لڑائی کا معاملہ آئے گا, جہاد کا معاملہ آئے گا, خون خرابے کا معاملہ آئے گا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چاہا کہ مکمل طور پر ان یہودیوں کو نکال دیا جائے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک تدبیر کے مطابق, ایک پلان کے مطابق صحابہ کو لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکلے, اور خیبر کے پاس پہنچ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑاؤ ڈالا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کی جب لڑائی شروع کی تو یہ مختلف لڑائیاں تھیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ایک قلعے پر حملہ کیا اور اس کے بعد دوسرے قلعے پہ. اس طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم چند مہینوں میں پورے قلعوں کو قابو میں لے لیا اور پورے یہودیوں کو باہر نکال دیا گیا. تو جو پہلا حملہ جو ہوا
उस ताल्लुक से आप सल्लम रात में लोगों को ये बताते हैं कि कल सुबह मैं ये झंडा उस आदमी के हवाले करने वाला हूँ जिसे अल्लाह और अल्लाह के रसूल बहुत चाहते हैं, जिसे अल्लाह और अल्लाह के रसूल बहुत मोहब्बत करते हैं। वो ये झंडा लेकर जाएगा और वो कमान संभालेगा कल सुबह। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बात जब सहाबा सुनते हैं तो रिवायतों में आता है कानू यदुकून लैलहुम, रात भर ये सोचकर उन्हें ये कश्मकश और ये चीज लाहक थी कि कल सुबह ये झंडा किसे दिया जाएगा, और सब ये उम्मीद कर रहे थे कि वो मैं होऊंगा। उमर बिन खत्ताब ने समझा कि मुझे ये झंडा दिया जाएगा और दूसरे दिगर सहाबा ने समझा कि ये झंडा मुझे मिलने वाला है, कल मैं लोगों के सामने मेरा ईमान साबित हो जाएगा कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल मुझे मोहब्बत करते हैं। साहब ये सोचकर एक कश्मकश में रात बिताते हैं, रात गुजारते हैं। लेकिन जब सुबह हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को जमा किया और पूछा कहाँ है अली बिन अबी तालिब, ऐन अली बिन अबी तालिब, अली बिन अबी तालिब कहाँ है। लोगों ने कहा कि वो तो बीमार हैं, उनके आंख में बीमारी आई है, वो आंखें खोल नहीं सकते या रसूलल्लाह, वो तो बिस्तर पर लेटे हुए हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जाओ उन्हें लेकर आओ। लोग गए, जाके अली बिन अबी तालिब को लाए। उनकी हालत ऐसी थी कि आंखें खोल नहीं पा रहे थे, इतना आंख आ गया था कि आंखें खोल नहीं पा रहे थे, बहुत तकलीफ हो रही थी और किसी के होश हवास में बात नहीं थी कि अली बिन अबी तालिब को झंडा सौंपा जाएगा और वो कल जाकर मारका लड़ने वाले हैं, वो जाकर खैबर के वो ऐवानों को फतह करने वाले हैं, किसी को इसकी खबर नहीं थी। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली को करीब बुलाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथों को लेकर अली बिन अबी तालिब के दोनों आंखों को पोंछते हैं और दुआ करते हैं। तो देखते ही देखते अली बिन अबी तालिब के आंखें खुलने लगी और उसके बाद अच्छे ढंग से देखने लगे और चंद मिनटों के बाद ऐसे आंखें हो गई गोया कि वो कभी बीमार थी ही नहीं, इतनी साफ हो गई। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ की बरकत थी, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजज़ात में से था। और उसके बाद अली बिन अबी तालिब ना कि सिर्फ अच्छे हो जाते हैं, झंडा लेकर मैदान में उतरते हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अली बिन अबी तालिब को बेहतरीन नसीहतें करते हैं। कहते हैं कि देखो अली बिन अबी तालिब, तुम जैसे ही उनके सामने जाना सबसे पहले उन्हें इस्लाम की तरफ बुलाना, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के कलिमे की तरफ दावत देना। अगर वो लोग इस दावत को कबूल नहीं करेंगे तो उस वक्त तुम्हारे लिए जायज है कि तुम उन पर हमला कर सकते हो। तो अली बिन अबी तालिब गए और जाकर उन्हें बुलाया, दावत दी, लेकिन यहूदी कहां से मानने वाले थे। उन लोगों ने एक ऐसे देव हैकल आदमी को भेजा जिसका नाम था मरहब, बड़ा जायजांटिक आदमी था, यहूदी समझते थे कि इनकी ताकत है। फौरन उन लोगों ने मरहब को भेज दिया और मरहब चिल्लाता हुआ, झिंगारता हुआ, तलवार घुमाता हुआ निकल आया और इसे देखकर सब ताज्जुब में पड़ गए कि इतना बड़ा आदमी कहां से निकल आया। और देखते ही देखते उसका मुकाबला अली बिन अबी तालिब से हो गया और तारीख गवाह है कि अली बिन अबी तालिब ने उसे झुककर ऐसा हमला किया, दो बार उसके गर्दन में उतारे तो ये इतनी बड़ी लाश नाश बन के गिर गई और उसके बाद बड़ी आसानी से ये किला फतह हो गया। उसके बाद एक के बाद दो चंद महीनों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैबर को फतह कर लिया। तो इसमें जो मौजज़ा था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की, आंखों की वो आंखें चली गईं और आंखें दुरुस्त हो गईं, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजज़ात में से थे। उसी तरीके से एक सहाबी हैं जिनका नाम उस्मान बिन अबिल आस, ये ताइफ के रहने वाले थे, ये बड़े छोटे थे जब इन्होंने इस्लाम कबूल किया, बड़ी कम उम्र के थे। इस्लाम कबूल करने के बाद एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम बनाया। जब इनका कबीला मुसलमान हुआ तो कबीले वालों ने पूछा, या रसूलल्लाह हमारे लिए नमाज कौन पढ़ाएगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि तुम में से सबसे ज्यादा कुरान किसको याद है। तो सब ने इशारा किया कि देखो ये उस्मान बिन आस है, ये कुरान ज्यादा जानता है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि चलो ये तुम्हारा इमाम है। इतने में एक औरत निकली, निकल कर कहने लगी कि या रसूलल्लाह ये बच्चा, ये नौजवान बच्चा ऐसा है कि ये सजदे में जाता है तो इसका सतर खुल जाता है, इसके पास इतने भी कपड़े नहीं कि अपने सतर को छुपाए, या रसूलल्लाह इसके लिए कपड़े का इंतजाम करें। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों से कहा कि दो चादर कोई सदके में दे दे, लगभग तुम्हारे इमाम के लिए। तो लोगों ने दो चादर दिए। तो उस्मान बिन अबिल आस कहते हैं कि वो दिन मेरे लिए खुशियों का दिन था कि मैंने इससे पहले कभी इतने मुकम्मल कपड़े नहीं पहने। सुभानअल्लाह, यह हालत थी मेरे दोस्तों जब इस्लाम मुसलमान शुरू में थे, सहाबा इस्लाम में दाखिल हुए तो लगभग यही हालत थी, यही फकर व फाका था।
तो ये कपड़े पहनकर उस्मान बिन अबिल आस इमामत किया करते थे। तो एक मरतबा उस्मान बिन अबिल आस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और आके कहने लगे, या रसूल अल्लाह मेरे पेट में दर्द है, ये दर्द मुझे बचपन से है और जब मैं इस्लाम कबूल किया तब भी दर्द था, मैं आपसे कहना ही चाहता था लेकिन बात रह गई, आज मुझे मौका मिला है आपसे ये बताना चाहता हूँ कि मेरे पेट में दर्द है या रसूल अल्लाह, आप मेरे लिए कुछ कीजिए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस्मान बिन अबिल आस को बुलाया और करीब बिठाया और उसके बाद कहा कि बताओ कहाँ है तुम्हारा दर्द। उन्होंने बताया कि देखो या रसूल अल्लाह पेट में इस इलाके में। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ उस जगह रखा और उसके बाद उस्मान बिन अबिल आस से कहा कि चलो मैं तुम्हें जो पढ़ाता हूँ वो पढ़ो। कहा कि कहो बिस्मिल्लाह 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 3 मरतबा और उसके बाद कहा ये कहो औज़ु बिल्लाहि व बिकुदरतिही मिन शर्रि मा अजिदु व हुवा हाज़िर, औज़ु बिल्लाहि व बिकुदरतिही मिन शर्रि मा अजिदु व हुवा हाज़िर, औज़ु बिल्लाहि व बिकुदरतिही मिन शर्रि मा अजिदु व हुवा हाज़िर। 7 मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस्मान बिन अबिल आस को ये दुआ पढ़वाई और उस्मान बिन अबिल आस कहते हैं कि मैं जब मजलिस छोड़कर उठ रहा था गोया कि दर्द था ही नहीं, मुकम्मल तौर पर दर्द उड़ गया। तो अज़ीज़ दोस्तों ये बड़ा ही ज़बरदस्त नुस्खा है, बड़ी ज़बरदस्त दुआ है, इसे याद करें। और इसे पढ़ने का तरीका ये है कि आप पहले 3 मरतबा बिस्मिल्लाह कहें और उसके बाद आपके जिस्म में जहाँ दर्द है वहाँ आप अपना हाथ रखें और उसके बाद ये दुआ पढ़ें, औज़ु बिल्लाहि व बिकुदरतिही मिन शर्रि मा अजिदु व हुवा हाज़िर, मैं अल्लाह की ताकत से पनाह चाहता हूँ, मैं अल्लाह की ताकत का पनाह लेता हूँ ये बदतरीन दर्द से जो मैं झेल रहा हूँ, जिससे मैं परेशान हूँ, इससे मैं अल्लाह की पनाह चाहता हूँ। ये कलिमात हैं, बड़े मौसर कलिमात हैं और जो भी इसे इस्तेमाल किए हैं उन्हें बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ है। है ना, आज हम ज़रा दर्द आए तो डॉक्टर के पास जाके ज़कात काट के आते हैं, है ना, उधर परेशानी गए मेडिकल में 500-600 रुपये उधर चले गए, इधर उधर घुमाते रहते हैं, पैसे हमारे ऐसे ही जाते रहते हैं, लेकिन हम में से किसी को बहुत कम लोगों की तौफीक होती है कि ऐसे दुआ अपने रोज़मर्रा ज़िंदगी में लाएं। अजीज दोस्तों ये दुआओं की गैर मामूली ताकत है, गैर मामूली ताकत है, ख़ास तौर पर सुबह और शाम की दुआ, अज़कारुल सबाह अज़कारुल मसा, हर आदमी को चाहिए कि ये दुआएं याद करे, पाबंदी से पढ़ते रहें। आयतुल कुर्सी 1 मरतबा, कुल के 3 सूरे, कुल हुवल्लाहु अहद, कुल औज़ु बिरब्बिन्नास, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक, 3-3 मरतबा और उसके बाद اللهم بك اصبحنا وبك امسينا وبك نحيا وبك نموت واليك النشور ये दुआ और उसके बाद بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم और भी दुआएं, कम से कम इन दुआओं की पाबंदी करनी चाहिए। जो आदमी सुबह में ये दुआएं पढ़ता है शाम तक वो महफूज रहता है, ना कि सिर्फ शैतानी बलाओं से, इंसानों में भी शैतान है ना, उनसे भी महफूज रहता है, हर किस्म की परेशानियों से महफूज रहता है, मुसीबतों से महफूज रहता है, और शाम आते ही फिर इसे पढ़ लें तो सुबह तक तमाम किस्म की बलाओं मुसीबतों से महफूज रहता है। और ये अज़कार, ये कलिमात पढ़ना अजीज दोस्तों, इसके अंदर एक अजीब व गरीब ताकत है, रूहानी ताकत है, आदमी को कॉन्फिडेंस मिलता है, आदमी को भरोसा मिलता है, 1000 दवाइयां खाने से नहीं मिलता, आदमी दवा खाता है और मायूस होते जाता है, खाता है और मायूस होते जाता है, लेकिन ये कलिमात जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाए हैं, सुभानअल्लाह, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी होने की दलील है। कोई ऐसा नबी, उसकी तालीमात ऐसे बाकी नहीं है जो उन्होंने आपको मेडिकल ट्रीट किया हो। बहुत सारे अनबिया आए हैं, बड़े बड़े लोग गुजरे हैं, लेकिन उन्होंने जो इलाज सिखाए हैं उनके इलाज महफूज नहीं है सिवाय मोहम्मद रसूलुल्लाह के। आप ने कैसे कैसे इलाज सिखाए, कैसी कैसी दुआएं नहीं सिखाई सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो अजीज दोस्तों, उस्मान बिन अबिल आस का वो मर्ज जाता रहा। उसी तरीके से एक सहाबी थे जिनका नाम सलमा बिन अल अकवा, ये बड़े मशहूर सहाबी थे। इन्हें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि एक अकेला आदमी जो पूरी लड़ाई जीत सकता है। एक मर्तबा आखिरी जमाने में हुआ है कि बाज मुनाफिकीन मुशरिकीन के साथ मिलके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पड़ाव पर हमला करना चाहते थे। ये खबर सलमा बिन अकवा को मिल गई तो वो एक अकेले उन्होंने ये तमाम मुशरिकीन मुनाफिकीन को भगा मारा। लगभग उनकी तादाद 50 से 60 तक थी और वापस आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें बहुत तारीफ की और इन्हें जन्नत की बशारत दी। बड़े मशहूर सहाबी हैं। तो उहद की लड़ाई के बाद चंद दिनों के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात हुई सलमा बिन अकवा की। तो ये रंगड़ते हुए नजर आए, जब चलते हैं तो रंगड़ रगड़ के चलते थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछा कि मामला क्या है, क्यों रंगड़ रहे हो? तो सलमा बिन अकवा ने कहा, या रसूल अल्लाह लड़ाई में चोट आ गई। जब लड़ाई हुई
तो ओहद की लड़ाई में मुझे चोट आ गई। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, करीब आओ, बताओ कहाँ चोट लगी। तो उन्होंने अपना घुटना दिखाया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ हाथ फेरा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ हाथ फेरते हैं तो उसके बाद सलामा बिन अकवा ठीक से चलने लगते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसी तरीके से अजीज दोस्तों, अब्दुल्लाह बिन अतीक का एक मशहूर वाकया है। मदीने में एक आदमी रहता था जिसका नाम था अबू राफ़िअ। हमने इससे पहले भी बाज़ वाक़यात बयान किए हैं जो इससे मुशाबे रखते हैं, इस जैसे हैं। वो वाक़यात हैं अब्दुल्ला मोहम्मद बिन मसलमा अपने साथ पांच लोगों को लेकर एक जगह इनकाउंटर करते हैं और एक साहब को जिनका नाम था काब बिन अशरफ उसे कत्ल करते हैं। लगभग उसी जैसा है वाक़या है। इसमें इस बार अबू राफ़िअ नाम एक बहुत बड़ा मुशरिक ताजिर था जिसका बहुत बड़ा पैलेस था। वो अपने पैलेस में रहकर तमाम किस्म के फितने करता था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुल्ला बिन अतीक को बुलाया, बुलाकर कहा कि ये लो भाई तुम्हारे साथ तीन आदमी, इस आदमी से हमें नजात दिलाओ। तो अब्दुल्ला बिन अतीक अपने साथ सहाबा को लेकर उस ऐवाने के पास पहुंच गए और पहुंचकर अपने लोगों से कहा कि शाम का वक्त था, लोगों से कहा कि तुम इधर दब कर बैठ जाओ, मैं अंदर जाके काम खत्म कर आता हूँ। अपने लोगों को बिठा दिया और चुपके से पैलेस के करीब गए। वहां बहुत सारे दरवाजे थे। जब करीब गए तो ये महसूस किया कि कोई इन्हें देख रहा है। तो फौरन अपने चेहरे में इन्होंने कपड़ा बांध लिया, गोया कि कजाए हाजत कर रहे हैं। इतने में दरवाजा बंद करने वाले ने कहा कि कौन है भाई, अंदर आना चाहते हैं तो आ जाएं, अब दरवाजा बंद होने वाला है। वो ये आदमी समझ रहा था कि ये कोई ऐवाने में काम करने वाले हैं, पैलेस में काम करने वाले हैं। अब्दुल्ला बिन अतीक ने कहा कि रुक जाओ, मैं मुझे आना है, अंदर काम है। तो ये कहा, दरवाजा खुला तो अब्दुल्ला बिन अतीक अंदर चले गए और उसके बाद चुपके से इधर उधर घूमते रहे। और जब रात तारीकी हो गई, बिल्कुल अंधेरा हो गया, तो वो सीढ़ियों के जरिए से ऊपर जाने लगे। कहते ये हैं कि मैं जैसे ही दाखिल होता गया दरवाजे बंद करता गया, एक दरवाजे में दाखिल होता, अंदर से दरवाजा बंद कर लेता। वो इस वजह से कि अबू राफे मुझसे बचकर ना जाए, भागे ये समझकर आके इधर रुक जाए कि दरवाजा बंद है। बंद करते गए यहां तक कि उसके कमरे के करीब पहुंच गए। अब तारीकी थी, मालूम नहीं हो रहा था कि अबू राफे है कहां। बड़े होशियार साहबी थे, जहीन साहबी थे। इन्होंने कमरे में दाखिल होते ही कहा अबू राफे, दाखिल होते ही कहा अबू राफे, बुलाया या अबा राफे, अबू राफे कहां हो तुम। तो उसने अंदर से कहा कि कौन है भाई, इधर बैठा हूं मैं। चुपके से छलान लगा के छुपा देते हैं। जब छुपा के फिर वापस आया तो इत्मीनान नहीं हुआ कि कत्ल आदमी हुआ कि नहीं हुआ। फिर बाहर गए, फिर अंदर दाखिल होके कहा कि इधर आवाज आ रही है, अबू राफे तुम ठीक हो। उसने कहा कि अल्लाह तुझे बर्बाद करे, किसी ने मुझे अभी छुपा दिया है, फौरन लोगों को ला, इधर खून आ रहा है। तो फिर चुपके से फिर हमला करते हैं, फिर इत्मीनान नहीं होता, फिर बाहर आ जाते हैं, फिर वापस आके चेक करते हैं, फिर कहते हैं कि अबू राफे लोग आए नहीं, आए तुझे बचाने के लिए, कहा कि बर्बाद करे तुम्हें, कोई अब तक आया नहीं, फौरन आके बचाओ। तो फिर छलन लगा के अच्छे ढंग से रोक के दो मरतबा जो है चाकू अंदर डालकर निकालते हैं। तो जब दिल को इत्मीनान मिलता है तो चुपके से बाहर निकल के बड़ी तेजी से आते हैं, चूंकि अभी वो काम किए थे जो गैर मामूली काम था। छलान लगा के आते हैं तो सीढ़ियों से ऐसे गिरते हैं कि बड़े तेजी से नीचे आ जाते हैं और उनका घुटना मिसप्लेस हो जाता है और उठते हैं, चल नहीं पाते। तो अपने सर के जो है उस अमामे को निकाल कर घुटने में बांध लेते हैं और उसके बाद छलान लगा के धीरे धीरे बाहर निकल के आके लोगों से कहते हैं कि काम खत्म हो गया, अब चलो। अब चलने निकलते हैं, फिर कहते हैं कि नहीं नहीं, मुझे अभी भी यकीन नहीं हुआ कि ये मरा या नहीं मरा है, मुझे यकीन होना चाहिए तब जाके जगह छोड़ूंगा, इधर ही रुको, सुबह हमको मालूम हो जाएगा कि राफे अबू राफे मरा है जिंदा है। तो उधर ही रात बिताते हैं और सुबह एक नौकर उसके कमरे में जाकर देखकर आकर चिल्लाता है कि अबू राफे का किसी ने कत्ल कर दिया है, मैं अबू राफे की मौत की खबर सुनाता हूं। अरबों का स्टाइल था, मौत देखते हैं तो चिल्लाते हैं, कहते हैं कि मैं खबर सुना अबा राफे, अबू राफे की मैं जो है मौत की खबर सुनाता हूँ, मौत की खबर सुनाना अना अबा राफे। तो जब अबू राफे के मौत की खबर सुनते हैं अब्दुल्ला बिन अतीक, लोगों से कहते हैं कि अब ठीक है, चलिए अब जाने का वक्त है। सीधे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचे और पहुंचकर कहा, या रसूलुल्लाह हमने काम तमाम कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतने में पूछा कि तुम्हारे पैर में हुआ क्या है, तुमने तो अपनी पगड़ी घुटने में बांध रखी है, लोग सर में बांधते हैं। कहा कि या रसूलुल्लाह ये मेरा घुटना मिसप्लेस हो गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि लाओ बताओ, पैर रखे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ फेरा, गोया कि कुछ हुआ ही नहीं, और अब्दुल्ला बिन अतीक उठ के ऐसे चलने लगे कोई कभी ने चोट हुआ ही नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजजात में से था। अब यहां पर एक सवाल है कि कैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आदमी को भेजा इस ढंग से कत्ल करने के लिए, क्या जायज है, ऐसा कर सकते हैं?
कहीं लोग ये ना समझें कि इसकी इजाजत हमको इस वाकये से मिल गई, हम जिसे चाहे ऐसे चुपके से कत्ल कर सकते हैं, एनकाउंटर कर सकते हैं। अजीज दोस्तों जान रखिए, ये हमारे लिए करना हराम है, ऐसा हम हरगिज नहीं कर सकते। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म था। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे कौन? मदीने स्टेट के बड़े थे, हेड ऑफ द स्टेट थे, वो गवर्नमेंट थी उनके हाथ में, है ना। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में नहीं किए, हालांकि मक्के में इससे भी खतरनाक दुश्मन थे। मक्के में अबू लहब था, मक्के में अबू जहल था, कौन कौन थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते तो ऐसे कत्ल करवा सकते थे, सहाबा क्यों नहीं करेंगे। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में नहीं किया, क्योंकि वहां पर मक्का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में नहीं था, मक्के की जिम्मेदारी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में नहीं थी। मक्के के लॉस एंड रूल्स ये जो है, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में नहीं थे। मक्के में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहैसियत शहरी रहते थे, लेकिन जब मदीना आए तो यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हेड ऑफ द स्टेट बन गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लगभग बादशाह है, और मदीने में जो भी वाकया जो भी हो रहा है सबकी जिम्मेदारी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर है। कोई भूखा भी मर जाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिम्मेदारी, और पूरी बस्ती को चलाना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिम्मेदारी है। तो जब पूरी बस्ती आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलाते हैं, हेड ऑफ द स्टेट हैं, जब देखते हैं कि बाज ऐसे अनासिर हैं, बाज ऐसे लोग हैं जो फितना बर्पा कर रहे हैं, तो गवर्नमेंट के लिए बिल्कुल मुनासिब है कि ऐसे फोड़ों को दवा से मिटा दिया जाए, ऐसे फितनों को जड़ से उखाड़ दिया जाए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में जब गवर्नमेंट थी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये हुक्म दिया। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गवर्नमेंट नहीं होती, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये नहीं कर सकते। तो एक गवर्नमेंट का काम है, गवर्नमेंट को जायज है कि वो जिसे चाहे इनकाउंटर करे। जब उसके फितने ज्यादा हो गए और उसके जो है परेशानियां और उसके फितने फसादात ज्यादा हो गए, तो गवर्नमेंट के लिए बिल्कुल ये जायज है, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया। लेकिन किसी भी एक फर्द या फिर किसी भी जमात या फिर किसी भी पार्टी के लिए ये जायज नहीं बनता कि चंद लोगों को तैयार करें और जाके किसी का कत्ल करवा दें। ये तो कत्ल शुमार किया जाएगा, करने वाले को गुनाहगार किया जाएगा। अल्लाह आलम। तो अबू राफे का यह वाकया, अब्दुल्ला बिन अतीक पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ फेरा तो फौरन उनका वो जख्म जाता रहा। उसी तरीके से दिलचस्प वाकया, हंजरा बिन जुजैम नाम एक सहाबी थे, ये कम सिन थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए। इनके एक चचा इन्हें लेकर पहुंचे थे इस्लाम कबूल करवाने के लिए। आए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, आकर इस्लाम कबूल किया। कबूल करने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हंजरा बहुत पसंद आ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करीब बुलाया और बुलाकर कहा, बारकल्लाहु फीक फीक बुरिक, अल्लाह ताला तुम पर बरकत नाजिल करें, अल्लाह ताला तुम्हें बरकत वाला बना दे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ये दुआ पढ़ रहे थे तो हंजरा के सर में हाथ रखे हुए थे, और हंजरा कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ की ऐसी बरकत कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वफात के बाद कई दिन तक जिंदा रहा, मेरे सर के पूरे बाल सफेद हो गए सिवाय उस इलाके के जहां नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ रखा। यही इलाका फकत काला था, बाकी सब इलाका सफेद होगा, मैं बूढ़ा हो गया, लेकिन मेरी चुस्ती इतनी थी कि मैं बूढ़े आपे में छलान लगा सकता था, इतनी चुस्ती थी। और एक सहाबी थे जिनका नाम अमर बिन अख्तब, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, इस्लाम कबूल किए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करीब बुलाया और बुला के एक डिफरेंट दुआ की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अल्लाहुम जम्मिलहु वजअल जमालह, ऐ अल्लाह इस आदमी को खूबसूरत बना और इसकी खूबसूरती को बाकी रख। अमर बिन अख्तब के ताल्लुक से लोग कहते हैं कि ये बूढ़े हो गए, इनकी उम्र 90 साल की हो गई, इनके चेहरे में बूढ़ों के चेहरों में जो झुर्रियां आती हैं एक भी नहीं आए, और सर के बाल एक दो के अलावा बाकी सब काले थे, और 90 साल की उम्र में भी ये बिल्कुल नौजवान नजर आते थे। लोग इन्हें देखते तो समझते थे कि 30-35 का आदमी है। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत थी। और जब वफात पाए तो लोग उनके चेहरे को देखकर कोई ये नहीं कह सकता था कि बूढ़ा आदमी है, 90 साल का बूढ़ा आदमी है, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ की बरकत। तो ये जो सहाबी थे इन्होंने कहा कि सर के सिर्फ उस हिस्से तक का बाल काला रहा, बाकी सब सफेद हो गया, और उसके बाद मेरे अंदर इतनी बरकत आ गई कि मैं अगर मेरे पास कोई बीमार आता तो मैं उस जगह हाथ रखता पहले, और उसके बाद उस बीमार पर बारकल्लाहु फीक पढ़ के फूकता, और उसके बाद मेरा हाथ उस जगह से उठाकर उस आदमी के ऊपर रखता जहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ था, वहां मैं अपना हाथ रख के दुआ पढ़ता, और उसके बाद मैं अपना हाथ उठा के दुआ पढ़ने के बाद उस बीमार पर रखता, तो खुदा की कसम मैंने जानवरों पर हाथ रखा है, कहते हैं मैंने बीमार बूढ़ी बकरियों पर हाथ रखी है, उनके फोड़ों पर हाथ रखा है, सबके फोड़े जाते रहे और सब तंदुरुस्त हो गए, और मरते दम तक यही हाल था इनका। और कभी कोई इनके इलाके में बीमार पड़ता फौरन इनके पास पहुंच जाते और ये उस जगह हाथ रख के है उनका इलाज किया करते थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत इस हद तक थी अजीज दोस्तों। उसी तरीके से एक सहाबी जिनका नाम अबू कतादा था, बदर की लड़ाई हुई
ये सहाबी जबरदस्त सहाबी हैं जिनके ताल्लुक से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा बुलाया अबू कतादा इधर आओ। अबू कतादा करीब आए तो कहा इन फीक खसलतैन युहिब्बुहुमुल्लाह व रसूलुहु अल अनात वल हिल्म। ए अबू कतादा तुम्हारे अंदर जबरदस्त दो सिफतें हैं जिन्हें अल्लाह और अल्लाह के रसूल पसंद करते हैं। वो दो सिफत क्या है? तुम्हारे अंदर हिल्म है और तुम्हारे अंदर सब्र है। हिल्म का मतलब गुस्से को पीना, फौरन रिएक्शन नहीं दिखाना, सोच समझ के स्टेप उठाना, सब्र इंतहाई सब्र, और अना हरकत जल्दी नहीं, जल्दी नहीं, सुकून से हरकत करने वाले, सुकून से बैठने उठने चलने वाले। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये दो सिफतें पसंद आई, कहा कि ये दो ऐसी सिफतें हैं जिन्हें अल्लाह और अल्लाह के रसूल पसंद करते हैं। तो ये सहाबी थे अबू कतादा, और अबू कतादा वो सहाबी हैं। एक मरतबा एक जनाजा पेश किया गया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ी फर्ज, और उसके बाद जनाजा पेश किया गया, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाजे की नमाज के लिए पहुंचे और तकबीर कहने वाले थे। इतने में पूछा कि क्या यह आदमी कर्जदार है? तकबीर कहने वाले थे, इतने में पूछा क्या यह आदमी कर्जदार है? पीछे से उनके रिश्तेदारों ने कहा कि हाँ हाँ, इस आदमी पर दो दिरहम का कर्ज है। आप सल्लम पीछे हट गए और दूसरे साहबा से कहा कि तुम पढ़ाओ। इतने में अबू कतादा को यह चीज पसंद नहीं आई कि अभी इतनी बड़ी बरकत मिलने वाली थी कि इतने में रुक गए, है ना। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किसी पर नमाज पढ़ना और उनके हक में दुआ करना ये बहुत बड़ी नेमत है, सारी जिंदगी की नतीजा है, सारी जिंदगी का रिजल्ट है। अबू कतादा को ये मंजर पसंद नहीं आया कि आप सब पीछे जा रहे हैं, तो फौरन आके बोले या रसूल अल्लाह वो दिरहम मैं दे देता हूँ, आप अल्लाह के लिए नमाज पढ़ा दीजिए। तो नबी सल्लम आगे बढ़े तो नमाज पढ़ा दी। अबू कतादा भूल गए। दो दिन के बाद अबू कतादा से मुलाकात हुई, बुलाया अबू कतादा इधर आओ, क्या किया तुमने? देखो तुम्हारे साहब जन्नत में दाखिल होने के करीब हैं, रोक दिए गए हैं, बाहर ग्रीन है इमिग्रेशन में रोक दिया गया है, है ना। दो दिरहम बाकी हैं, जब तक अदा नहीं होते अंदर नहीं जाएंगे, जा नहीं सकते। आपने जिम्मेदारी ली, जाओ फौरन अदा कर दो वरना आपके साहब जन्नत में नहीं जाएंगे। अल्लाह अकबर। अबू कतादा गए, फौरन उन्होंने अदा की और आके खबर दिया या रसूल अल्लाह मैंने अदा कर दिया है। तो आप सासन ने कहा कि तुम्हारे साहब जन्नत में दाखिल हो गए। अल्लाह अकबर। उसी दोस्तों कर्ज देखिए कितना, कितनी सख्त तरीन चीज़ है। अल्लाह अकबर। आदमी जन्नत में जा नहीं सकता, लेकिन आज हम देखते हैं हमारे माशरे में कर्ज लेना तो बहुत आसान है, बल्कि लोग कर्ज लेकर ही धंधा करते हैं। अपने पास पैसे बहुत ज्यादा होते हैं लेकिन इसमें रिस्क लेना नहीं चाहते, है ना। ये पैसे चाहते हैं कि सेफ रहें। उन फलां से कर्ज लो भाई, फोन डाल के भाई फलां बिजनेस करता हूँ आप जमना चाहते हैं, वो जम जाए, और इनके पैसे में खेलते हैं, नुकसान हो गया तो कहते हैं कि नुकसान हो गया भाई, इनके पैसे सेफ हैं। दूसरों के पैसे में खेलने का आम वतीरा हो गया हमारे पास, और कर्ज लेना हमारे लिए कोई मौजू ही नहीं, जबकि कर्ज लेना एक इंतहाई सख्त तरीन चीज है। कर्जदार चाहे जितना भी बड़ा नेक हो लेकिन जन्नत में जा नहीं सकता जब तक कि वो कर्ज अदा ना करे। कर्ज की बड़ी संगीनी आई अजीज दोस्त, हम और आपको चाहिए कि इसका एहतियात करें, गैर जरूरी कर्ज ना लें। आज का हम देखते हैं कि छोटे छोटे बच्चे 2 रुपए कर्ज दिलवा मैं बात देता हूँ, छह अभी 5-6 साल के हैं, अभी जो है अभी 2-3 थर्ड स्टैंडर्ड 4 स्टैंडर्ड पढ़ रहे हैं अभी, क्योंकि देखते हैं उनके वाले साहब फोन में कर्ज लेते रहते हैं, उन्होंने कहा कि चलो हम भी ये दुकान खोल लेंगे, हमारे लिए भी आसान है जी। ये आम तरीका हम देख रहे हैं, नहीं नहीं ऐसा नहीं है। कर्ज आदमी उस हालत में ले जब वाकई उसका मोहताज हो, वाकई उसका मोहताज हो, इसका एहतियात बरतना चाहिए अजीज दोस्तों। बस लोगों को पता ही नहीं कि किन लोगों से, कितने लोगों के पास उन्होंने कर्ज लिया है, पता ही नहीं, ले लेके भूल गए, ले लेके भूल गए, और उसके बाद जब आदमी पूछता है तो उसे उल्टा डराते हैं, कौन है आप जी, भाई फुलाने में कर्ज दिया हो आपको, कहते हैं कि भाई हम जानते ही नहीं आपको, है ना। और उसके बाद आम तौर पर हम देखते हैं बिजनेस में गलाटे, लड़ाई, इख्तलाफ, दो मिले बिजनेस शुरू किए, बिल्कुल 3 महीने के बाद लड़ लिए। अब हमारे पास इतना तजुर्बा हो गया कि हम देखते ही कहते हैं कि भाई ये दो अब 2 महीने में लड़ने वाले हैं, अच्छे खासे दोस्त है, दोनों ने बिजनेस शुरू किया, अब लड़ने वाले हैं 2 महीने में, 1 महीने में लड़ने वाले हैं, क्योंकि इतने मसाइल हम देखते हैं, लोग पूछते हैं कि हमको बाकायदा अच्छा तजुर्बा हो गया, अच्छे खासे दो दोस्त हैं, लड़ाने का एक वाहिद तरीका है कि कहो कि बिजनेस शुरू कर लो, दोनों पार्टनर बिजनेस शुरू किए, फौरन लड़ाई शुरू हो गई। अल्लाहुल मुस्तान, अल्लाहुल मुस्तान, ऐसा होना नहीं चाहिए अजीज दोस्त। क्यों ऐसे होता है आप गौर करेंगे तो मालूम होगा कि इस्लामी उसूल नहीं मानते, इस्लामी उसूल को नहीं अपनाते हैं, दोनों दाढ़ी वाले हैं, दोनों नमाजी, लेकिन इस्लाम जो आपको सिखाता है वो आप करते क्यों नहीं? हाँ बचपन का दोस्त है, ऐसे ऐसे हम केसेस देखें, वो कहते हैं कि आप ये तो बचपन का दोस्त है, हम दो लंगोट पहन के सड़कों में खेलते थे, उस जमाने से दोस्ती है हमारी, 25-30 साल की जमाने की दोस्ती है, लेकिन हुआ क्या, झगड़ गए, से एक बिजनेस क्यों नहीं शुरू किया, झगड़ गए, वजह क्या, वजह ये, हाँ दोनों नमाजी हैं, दोनों दाढ़ी वाले हैं, लेकिन तिजारत में उन्होंने इस्लामी रसूल को फॉलो नहीं किया है।
इस्लामी उसूल को नहीं माना है। इस्लाम ये कहता है कि भाई आप जो भी करते हैं लिखो, पहले आप लिखते ही नहीं है। जितने भी हमने इख्तलाफात देखा यहीं पर खत्म होता है कि वो ये कहते हैं ये कहते हैं। मैं वो समझ ले को था, दोनों समझते रहते, लड़ाई हो गई। लिखो, आपका क्या हक है इसमें, लिखिए आप, आपके कितने फायदे हैं, लिखिए आप, आपका रोल क्या है इसमें, लिखिए आप, और दोनों इत्तेफाक कीजिए, और उसके बाद एक को शाहिद बनाइए, और उसके बाद कीजिए, उसके बाद देखिए कैसे बरकत आएगी। तो ये बड़े पेचीदे मसाले हैं, अल्लाह ताला हम और आपको महफूज रखें, कर्ज के परेशानियों से महफूज रखें। तो ये अबू कतादा अजीज दोस्तों, बदर की लड़ाई हुई, लड़ाई के दौरान एक काफिर ने इनके आंखों में ऐसा हमला किया कि दीदा इनका बाहर आ गया, दीदा लटक रहा था। उनके साथ जो लोग थे उन्होंने कहा, मंजर देख कहा कि भाई काट दो आंख, काट दो, मसला हल हो गया। लटक रहा था नीचे, इतना जबरदस्त वार। अजीज दोस्तों, हम सहाबा को ऐसे ही देखते हैं, किसी के जो है कान कट गए हैं, है ना, ये आम मंजर था सहाबा के दरमियान। किसी का कान कटा हुआ है, किसी की नाक कटी हुई है, किसी के दांत उखड़े हुए हैं। जैसे अबू उबैदा बिन जर्राह के ताल्लुक से आता है कि इनके नीचे के दो दांत नहीं थे, और ये इसके पीछे ज़बरदस्त वाक़िया है। उहद की लड़ाई में जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस हिस्से में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लोहे की कम्बियाँ दाखिल हो गई, तो ये सहाबी ने अपने मुँह से खींच कर निकाला, तो इनके दो दांत शहीद हो गए। और उमर बिन खत्ताब अबू उबैदा बिन जर्राह को बुला के मजलिस में बैठा कर कहते हैं कि अब अल्लाह के लिए हंस दो, हमको मंजर याद आ जाए, हम थोड़ी देर के लिए खुशी और इत्मीनान, वो दिन हमको याद आ जाए, कैसे दिन आ गए, हम कहाँ आगे फंस गए, हमारे दरमियान कैसे कैसे मुनाफिक निकलाए। लेकिन वो ज़माना कितना ईमान का ज़माना था, ईमान से भरा हुआ ज़माना था। तो अबू उबैदा बिन जर्राह से इल्तिजा करते कि आप अल्लाह के लिए थोड़ी देर के लिए हंस दें। अबू उबैदा जर्राह हंसते तो इनके दो दान जहाँ गैप था, देख कर उमर बिन खत्ताब को सुकून इत्मीनान होता था। तो अजीज दोस्तों, ऐसे ही आम मंजर था, किसी के नाक कटी हुई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, या रसूलल्लाह नाक चली गई जिहाद में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि सोने का नाक बना के डाल लो, वही तुम्हारे लिए मुनासिब है। बाद सहाबा ने सोने का नाक बना के डाल लिया, बास के कान चले गए, है ना, बास के हाथ। बदर की लड़ाई में एक सहाबी पर ऐसा हमला हुआ कि उनका हाथ नीचे लटक रहा था, और तलवार उल्टे हाथ से ले लिया और लड़ रहे हैं, यह हाथ डिस्टर्ब कर रहा था और पैर के नीचे रखे खींच दिए, एहसास ही नहीं, लड़ाई घुमसान की लड़ाई चल रही है, कैसे कैसे जो है इनके कुर्बानियां थी, अल्लाह अकबर। तो ये दीदा इनका लटक रहा था, उनके साथ लोगों ने कहा कि काट दो भाई, राहत, ये क्या लटक रहा है। कहा कि नहीं नहीं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाता हूँ। दौड़कर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे ही बिठाया, आईसीयू जी, इंटेंस केयर यूनिट के पास आ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिठा दिया, और उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीदे को अपने हथेली में रखा और आंखें खोल के फिक्स किया, और थोड़ी देर के लिए छोड़ दिया। तो ऐसा महसूस हुआ कि अबू कतादा कुछ हुआ ही नहीं, और उठ के भागने लगे फिर लड़ने के लिए, अल्लाह अकबर। ऐसे ही जो है, कहाँ आपको मेडिसिन मिलेगी, जब अल्लाह के लिए इन्होंने इतनी कुर्बानी दी, तो ऐसे आदमी इनके साथ हैं जो इनकी तमाम परेशानियों का हल करने वाले हैं। इसीलिए अल्लाह ने कहा, लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अन्फुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनितुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीन रऊफुर रहीम। तुम्हारे दरमियान हमने ऐसा रसूल भेजा, हम रसूल भेजते हैं, अनबिया भेजते हैं, लेकिन ये रसूल की खूबी यह है कि तुम्हारे दरमियान का है, तुम्हारी जबान बोलता है, इसकी चमड़ी तुम्हारी चमड़ी है, इसका रहन सहन तुम्हारा है, और इसकी ये भी खूबी है कि ये तुम्हारे लिए बहुत बेकरार हो जाता है। अज़ीज़ुन अलैकुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीन रऊफुर रहीम, ये इतना तुम्हारे ताल्लुक से बेकरार हो जाता है, तुम्हें कोई तकलीफ आए तो हमसे लड़ पड़ता है, और इंतहाई रहम दिल रखने वाला, बड़ा ही रअफत रहम दिल रखने वाला है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तारीफ की, सुभान अल्लाह। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। तो अजीज दोस्तों, फिक्स किए तो अबू कतादा गोया कि उनके आंख दोबारा उनकी जगह आ गई। साद बिन अबी वक्कास, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े चहीते सहाबी थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खाला थे, खालू थे, खाला मतलब खालू, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिश्ते में आते थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इन्हें देखते कहते मरहबन बिल खाल, मेरे मामू के लिए मरहबा हो, मैं वेलकम करता हूँ। बड़ी इज्जत से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साद बिन अबी वक्कास को पुकारते थे, और साद बिन वक्कास वो सहाबी हैं जिनके हक में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, इरमी या साद फिदा का उम्मी व अबी, ए साद तीर चलाओ, तुम पर मेरे माँ बाप कुर्बान हो। ये जुमला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी और को नहीं कहा, सिर्फ साद बिन अबी वक्कास को कहा। ये सातवें आदमी थे जिन्होंने इस्लाम कबूल किया, और बड़े जलील कदर सहाबी थे। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक मरतबा उमरे में गए, बीमार हो गए और मक्के में बिल्कुल फिराश के हो गए, बिस्तर के हो गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर पहुंची तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इयादत के लिए पहुंचे साद बिन अबी वक्कास को देखने के लिए, और आके बैठे तो साद बिन अबी वक्कास आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख कर रोने लगते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछते हैं कि रो क्यों रहे हो। साद बिन अबी वक्कास ने कहा, या रसूल अल्लाह, ये मक्का ऐसी बस्ती है जिसे हमने अल्लाह के लिए छोड़ा,
हम हिजरत करके मदीना चले गए। मेरी ख्वाहिश यह है कि मैं मदीने में वफात पाऊं, अब कहीं ऐसा ना हो कि मैं दोबारा मक्के में वफात पा जाऊं, यहां या रसूलुल्लाह में वफात पाना नहीं चाहता। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, आप लेट जाओ। लिटा दिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सीने में हाथ रखा और उसके बाद कहा अल्लाहुम्म शफी सादन, अल्लाहुम्म शफी सादन, अल्लाहुम्म शफी सादन, ऐ अल्लाह साद को शफा दे, ऐ अल्लाह साद को शिफा दे, ऐ अल्लाह साद को शिफा दे। और चंद दिनों के बाद साद बिन अबी वक्कास इतने चुस्त हो गए और दुआ देने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ऐ साद तुम्हारी जिंदगी लंबी है, तुम्हारी जिंदगी लंबी है, और उसके बाद ये भी याद रखो अल्लाह ताला तुम्हारे जरिए से एक कौम को बहुत ज्यादा फायदा पहुंचाएगा और तुम्हारे जरिए से एक कौम को अल्लाह ताला बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशन गोई सुनाई और वैसे ही हुआ। साद बिन अबी वक्कास आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वफात के बाद 45 साल, 40 पर 5 साल तक जिंदा रहे और उसके बाद साद बिन वक्कास वो आदमी है जिन्होंने पूरा पर्शिया फतह किया, पूरे फारिस को फतह किया। ये जो आप देखते हैं ये ईरान, उज्बेकिस्तान, ये इलाके, ये सब फतह करने वाले यही साद बिन अबी वक्कास थे और अल्लाह ने इन्हें बड़ी ताकत दी और कई मरतबा लड़ाई के मैदान में बीमार हो गए लेकिन बीमारी की हालत में भी ये कमांड करते थे, बड़े जबरदस्त सहाबी थे। 45 साल तक जिंदा रहे और उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दुआ की कि तुम्हारे जरिए से कौम को ज्यादा फायदा होगा और दूसरी कौम को ज्यादा नुकसान होगा, जिस कौम को फायदा हुआ वो अरब थे जिन्हें बहुत ज्यादा फायदा हुआ और जिस कौम को नुकसान हुआ वो फारिस थे, पर्शियन मजूसी थे, क्योंकि इनकी वजह से पूरी बस्तियां इस्लाम में दाखिल हो गई। कोई मजूसी मजूसी नहीं रहा, कोई फारसी फारसी नहीं रहा, पूरे इलाके इनकी वजह से इस्लाम के झंडे तले दाखिल हो गए। ये अजीज दोस्तों साद बिन अबी वक्कास थे और साद बिन अबी वक्कास को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त और भी दुआएं दी और ये भी दुआ दी, कहा कि अल्लाहुम्मा जालू मुस्तजाब दावा, ऐ अल्लाह साद बिन अबी वक्कास को उनकी हर दुआ को कबूल कर ले, ऐ अल्लाह साद बिन अबी वक्कास फेंके तो इनके हर तीर को सही हदफ पर उतार। 2-3 दुआ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लगातार दिए और पूरे के पूरे फिक्स आए और साद बिन अबी वक्कास की दुआ ऐसी थी कि अगर किसी के हक में दुआ कर दे तो फौरन उसका असर देखता, अगर किसी के हक में बददुआ दे दे तो फौरन उसका असर देखता। ये जब कूफा के गवर्नर थे उमर बिन खत्ताब के जमाने में, बाज लोगों ने इनके खिलाफ उमर बिन खत्ताब के कान भरे, कहा कि साद बिन अबी वक्कास ठीक नहीं है गवर्नर। तो उमर बिन खत्ताब ने एक आदमी को भेजा, एक ऑफिसर को भेजा, कहा कि जाओ कूफा के पूरे मस्जिदों में चेक करो कि साद बिन अबी वक्कास के ताल्लुक से लोगों की राय क्या है। वो आए, जाके हर मस्जिद में गए, लोगों से पूछा, बास मस्जिद में कहा गया कि अच्छे आदमी है और बास लोग खामोश थे। और एक मस्जिद में गए तो वहां एक साहब उठे, उठकर कहा कि साद ये तो बड़ा ही खराब आदमी है, ये लोगों को लड़ाई के लिए भेजता है, लड़ने के लिए नहीं जाता और माले गनीमत में ठीक से तकसीम नहीं करता और उसके बाद ये इंसाफ व अदल के पैमाने को बाकी नहीं रखता, ठीक से इंसाफ नहीं करता। 3 तोहमतें लगाई और उसके बाद ये खबर उमर बिन खत्ताब को पहुंची तो उमर बिन खत्ताब ने उन्हें बुलाया, बुलाकर उस आदमी को बुलाया, दोनों को बुलाया, बुलाकर कहा कि यह आदमी तुम पर यह तोहमत लगाता है, तुम्हारा जवाब क्या है। साद बिन अबी वक्कास ये जरूरी नहीं समझे कि इस आदमी, इस हकीर आदमी के तमाम सवाल के जवाब दें। उन्होंने कहा कि मैं तो मेरे मामले को अल्लाह के सुपुर्द करता हूँ और मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि ऐ अल्लाह अगर मैं गलती में हूँ तो अल्लाह मुझे सजा दे, अगर ये झूठा है तो अल्लाह इसे मरते दम इसे लंबी जिंदगी दे और पूरी जिंदगी फितने में मुलव्वस रख, लंबी जिंदगी दे और पूरी जिंदगी इसे फितने में मुलव्वस रख। यानी गोया के सहाबा को उस जमाने में फितनों से बहुत ज्यादा डर था, किसी को बदुआ देते तो ये कहते कि फितने में अल्लाह से डाल दे, है ना, उतना डर था। यानी उनके पास सबसे मुसीबत ज्यादा चीज यही फितने थे। तो साद बिन अबी वक्कास ने कहा कि जिंदगी भर इसे फितने में डाल दे और वो आदमी बूढ़ा हुआ, साद बिन अबी वक्कास वफात पा गए, कई दिन चले गए लेकिन लंबी जिंदगी, बूढ़ा, खूसट बूढ़ा, है ना, हड्डियों को चमड़ियों को लेकर चलता था और ऐसी हालत में अगर कूफे की औरतें गुजरती तो औरतों को छेड़ता था और उसके बाद लोगों से कहता था असाबतनी दावतु साद, मुझे साद बिन अबी वक्कास की बददुआ लग गई है, साद बिन अबी वक्कास की बददुआ लग गई है। और इसी हालत में था, एक मरतबा एक ऊंट ने इसे खींच कर मारा तो मर गया। तो ये साद बिन अबी वक्कास थे अजीज दोस्तों, ये चंद वाकया थे जिससे मालूम हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है दुआ करते तो फौरन दुआ लग जाती और मर्ज के लिए दुआ करते तो फौरन शफा हो जाता और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसीना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पूरा जिस्म बाबरकत था। सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खूबी है, किसी दूसरे वली के लिए नहीं, किसी दूसरे सहाबी के लिए नहीं है, ये सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खूबी थी। जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
इल्मी तौर पर, रूहानी तौर पर बरकत वाले थे, उसी तरीके से जिस्मानी तौर पर भी बरकत वाले थे। अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पसीने को देखा, उससे ज़्यादा खुशबूदार किसी और चीज़ को नहीं देखा। और एक मरतबा कहते हैं कि एक मरतबा मेरे घर आए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आकर बिस्तर पर लेट गए, तो गर्मी की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के माथे से पसीना गिरने लगा, गिर गिर के बगल में एक जगह पसीना जमा हो गया। इतने में मेरी वालिदा उम्मे सुलेम आई और आकर एक शीशी उठाकर पसीना जमा करने लगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अचानक बेदार हुए और पूछा कि माज़ा तस्नईना या उम्मे सुलेम, ए उम्मे सुलेम क्या कर रही हो? तो कहा कि या रसूलल्लाह, इस पसीने को मैं उठा रही हूं, हम चाहते हैं कि इसे इत्र बनाएं। और दूसरी रिवायत में आया है कि ये कहती, ये भी साबित है कि बाद सहाबा ने पसीना उठाया और कहा कि मैं अपने पास रखूंगा ताकि इलाज इसे कर लूं। एक सहाबी आए, आकर उन्होंने कहा कि मेरे घर में मेरी बीवी बीमार है, आप अल्लाह के लिए कुछ इलाज कीजिए या रसूलल्लाह। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने खांदे से पसीना पोंछा और उसके हाथ में पूछ दिया, कहा कि जाके अपनी बीवी को लगा दो, वो लगाया तो शफा हो गई। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसीना भी बाबरकत था और ये इत्र में इस्तेमाल करते थे। और उम्मे सुलेम अपने पास शीशी रखती थी जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसीना था, अगर कोई आदमी आके बीमारी की शिकायत करता तो उसमें से थोड़ा उठा के पानी में डाल के पिला देती थी और लोगों को शफा हो जाता था। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खास खूबी थी। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वजू करते तो पीछे सहाबा वजू के लिए इंतजार करते, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वजू करके पानी देते तो उस पानी को उठा के सर में डाल लेते थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर कभी थूकना भी चाहते तो सहाबा पकड़ के मल लेते थे। तो जानते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरापा बरकत थी, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुफ्तगू जिब्राइल से होती थी, है ना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म से कभी बदबू नहीं आती और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शैतान बहकाता नहीं था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरादों में शैतान खलल नहीं पैदा करता था। इसीलिए कहते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर इंसान के साथ एक शैतान है, हर इंसान के साथ एक शैतान है। एक सहाबी ने फौरन पूछ लिया, या रसूल अल्लाह आपके साथ भी एक शैतान है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि हाँ मेरे साथ भी है, लेकिन वो तो कब का मुसलमान हो गया है, तुम्हारे साथ जो है वो काफिर है, आप अल्लाह के जय बच के रहे, मेरे साथ जो है वो कब का मुसलमान हो गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमान बना रहे शैतान। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसान होने के साथ साथ बहुत सारी खूबियां थी जिसमें आम लोग शामिल नहीं थे, और ये बात भी अच्छी तरीके से हमें जान लेना चाहिए, ये सिर्फ मोहम्मद रसूलुल्लाह के लिए, वो भी इस वजह से कि वही आती थी और बार बार जिब्राइल से मुलाकात होती थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरापा मुकद्दस और सरापा मुबारक हो गए। अब ताज्जुब की बात यह है कि ये मोहम्मद रसूलुल्लाह है, लेकिन आज हमारे माशरे में बाज ऐसे अफराद पैदा हो गए, वो अपने आप को ये समझते हैं, है ना। लोग घर में दावत दिए हजरत को, हजरत साहब घर में आए और पूछा कि देख कहाँ है बताओ, देख बताया तो अपना हाथ डाल दिया और उसे कलाया और उसके बाद हाथ उठा लिया, और लोग समझते हैं कि बरकत वाला हो गया देख, और सब उसमें से उठा के खाते हैं। कोई खाता है तो हजरत साहब छिना के खाए और बाकी हाथ में दे दिया, और बाकी लेके खा के वो समझते हैं कि बरकत वाले। ऐसे बेवकूफाना हरकतें हमारे यहाँ बहुत ज्यादा पाई जाती हैं। याद रख लेना चाहिए कि सिर्फ मोहम्मद रसूलुल्लाह के लिए, वो भी इस वजह से जिब्राइल से मुलाकात होती थी, आसमान वालों से मुलाकात होती थी, अल्लाह से हम कलाम होते थे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये मर्तबा कब मिला? आपने कल सुना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल को शाक किया गया और दिल निकाला गया, साफ किया गया, है ना। तो इससे पहले बहुत सारे प्रोसेस होने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये मर्तबा मिला। ये आम लोगों के लिए नहीं है, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खसायस में से है। इसे क्या कहते हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खसायस में से है। इसकी दलील कहां भाई? क्यों हमारे वली ऐसे नहीं बन सकते? बास लोग पूछ सकते हैं, क्यों हमारे फलां हजरत, फलां जो है तरीकत के इमाम, हमने जो है सब कुछ मानते हैं, वो क्यों ऐसे नहीं बन सकते, वो क्यों थूक नहीं सकते, वो क्यों फलां कर नहीं सकते? तो हम ये कहेंगे कि देखो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सबसे मुकद्दस कौन है, सबसे जबरदस्त कौन है? अबू बकर सिद्दीक। हमने कभी भी अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु कैसे करते हुए नहीं देखा, ना उमर बिन खत्ताब को, ना उस्मान को, ना अली को, ना किसी सहाबा ने कहा कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा बाबरकत हूं, मैं थूकूंगा तो इलाज हो जाएगा, मैं फलां करूंगा तो इलाज हो जाएगा, किसी ने नहीं कहा। तो बाद में आने वाले औलिया वो थोड़ी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे बन सकते हैं, जबकि अबू बकर, उमर, उस्मान, अली वैसे नहीं थे। तो इसे मालूम हुआ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खसायस में से था, इसमें कोई आदमी शामिल नहीं हो सकता। और उसी तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजज़ात में एक मौजज़ा ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस इलाके में, उल्टे खांदे के ऊपर के इलाके में, एक छोटे अंडे के साइज में निशानी थी जो चमड़े के रंग की थी, लेकिन उसके आसपास काले बाल थे, जिसे मोहरे नबूवत कहा जाता है, और सहाबा ने कई मरतबा इसे देखा है। एक सहाबी कहते हैं जिनका नाम साहिब बिन यजीद, एक मरतबा मैं बीमार हुआ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मेरी वालिदा ने मुझे पहुंचा दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि क्या मामला है? कहा कि मुझे दर्द हो रहा है।
तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे मसाह किया तो मेरा दर्द चला गया। और उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा लिबास पहने हुए थे जो पीछे से उतरा हुआ था। मुझे याद आया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोहर को देखने का ही मौका है। मैं उठा, छोटे थे लेकिन होशियार थे, देखिए उठा और पीछे चला गया और जाकर मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोहर नबूवत को देखा जो एक कबूतर के अंडे के साइज का था, कबूतर के अंडे के साइज का था। और उसी तरीके से एक सहाबिया थी जो छोटी थी जिनका नाम उम्मे खालिद, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत पसंद थी क्योंकि इनके वालिद साहब अबिसिनिया वफात पा गए थे, हिजरत कर कर गए और वहां पर वफात पा गए थे। और उसके बाद वो मदीना आई तो उनके वालिदा से जुबैर बिन अवाम ने शादी कर ली। उम्मे खालिद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत पसंद करते थे, छोटी बच्ची थी। तो एक मरतबा ढेर सारे कपड़े आए, अच्छे अच्छे कपड़े आए, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों में तकसीम किया, आखिरी में कपड़ा बच गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों से पूछा कि कपड़ा किसे दें, साहबा ने कहा कि आप जिसे चाहे दें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि उम्मे खालिद को लाओ। गए, ये छोटी बच्ची को ले, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्ची को कपड़ा दिया। सुभान अल्लाह, मुअर्रिखीन ताज्जुब करते हैं कि इतना मसरूफ आदमी है ना, कितने सारे काम, इतने सारे काम के बावजूद फर्दन फर्दन लोगों को याद रखता है, इतनी छोटी बच्चे कौन याद रखेगा है ना। हम बाज लोग ऐसे उनके बच्चों को भूल जाते हैं है ना, उनके बच्चे अगर 12 हैं तो 2 को भूल गए, ये हमारा मामला है। लेकिन ये नबी सल्लम देखिए इतने मसरूफियत के बावजूद उम्मे खालिद को बुला रहे हैं, कौन है, मामूली सी बच्ची है। नबी सल्लम बुलाए, बुला कर दिए कपड़ा, और वो लड़की ने कपड़ा ओढ़ा तो नबी सल्लम कपड़ा पोछते हुए कहा सना सना। आप सल्लम कभी भी गैर अरबी लफ्ज नहीं बोलते, खालिस अरबी थे, गैर अरबी लफ्ज कभी भी इस्तेमाल नहीं करते, लेकिन बच्ची को खुश करने के लिए आप सल्लम ने कहा सना सना, माना ये बहुत खूबसूरत है, अबिसिनियन लफ्ज है क्योंकि अबिसिनिया से आए थी ना, तो आप सल्लम ने कहा सना सना, ब्यूटीफुल, जबरदस्त, एक्सलेंट, तुम्हारे कपड़े अच्छे हैं। तो वो इतनी खुश हुई और उनके साथ जो है उनके रिश्तेदार बैठे थे जो उन्हें ले आए। आप सल्लम ने कपड़ा पहनाया, तारीफ की, इनसे गुफ्तगू कर रहे थे तो ये बच्ची पीछे जाकर आप सल्लम के मोहर नबूवत से खेलने लगी। उनके वालिद ने कहा कि चलो पीछे हटो, क्या कर रही हो। नबी सल्लम ने कहा कि छोड़ो छोड़ो, थोड़ी देर खेलने दो। तो थोड़ी देर तक खेलती रही और उसके बाद चली गई। ये थे मोहम्मद रसूलुल्लाह, उम्मे खालिद जो थी आप सल्लम के साथ। इसे मालूम हुआ कि मोहर नबूवत को कई सहाबा ने छिया। और उसी तरीके से सलमान अल फारसी के ताल्लुक से आता है, हम जानते हैं पूरा वाकया, बड़ा वाकया। आखिरी में जिस पादरी से उनकी मुलाकात हुई उस पादरी ने 3 निशानियां बताई, उसमें से एक निशानी ये बताई कि ये आखिरी नबी आखिरी जमा के खांदे पर मोहर नबूवत होगा, अगर तुम इसे देख लो तो मान लो कि यही आखिरी नबी है। तो सलमान फारसी ने 3 निशानियों को जांचने के लिए पहले 2 निशानियों को जांचा, सही निकले। आखिरी निशानी जांचने के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मजलिस में पहुंचे तो अब शर्म आई कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहें कि कपड़ा हटाएं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाजू बढ़ गए और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों से गुफ्तगू कर रहे थे तो जैसे ही सर पर उठ के झांके देखते, देखने की कोशिश करते, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मालूम हो गया, कहा कि देख लो, यहाँ है देख लो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिखाया तो सलमान फारसी ने अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कहा, मुसलमान हो गए। तो अजीज दोस्तों, ये चंद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजज़ात थे। इंशाल्लाह कल हम फिर मजलिस में दूसरे मौजज़ात लेकर हाजिर होंगे। अल्लाह से हम दुआ करते हैं कि हमने जो भी कहा है, जो भी सुना है, इसके मुताबिक अमल करने की तौफीक बख्शे। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इसके मुताल्लिक कोई सवाल है तो कर सकते हैं। सवाल ये कर रहे हैं कि ये तरावी की जो रकातें हैं, हम 8 पढ़ते हैं, फिर तहज्जुद में 8 पढ़ते हैं, और बाज़ रिवायतों में आया है कि अगर कोई आदमी इमाम के पीछे पढ़े और इमाम जब तक नमाज़ पढ़ता रहे पढ़े, और इमाम अगर नमाज़ ख़त्म कर लें तो वो भी नमाज़ ख़त्म कर लें तो फजर तक नमाज़ पढ़ने का सवाब मिलेगा। ये रिवायतें बिल्कुल सही हैं, इसमें किसी पर भी एक आदमी का अमल हो जाए इंशाल्लाह दुरुस्त है। लेकिन चूँकि नबी सल्लम से साबित है कि आप सल्लम रमज़ान और गैर रमज़ान में 11 या फिर 13 रकात से ज़्यादा नहीं पढ़ते थे, इसी को पाबंदी से अमल करना चाहिए। अगर कोई आदमी 20 रकात पढ़ता है तो इसमें कोई हर्ज नहीं, क्योंकि उसके लिए भी ओपन हदीसें आई हैं जिसमें आप जैसे बताए खुली छूट है। मुसलम अहमद की रिवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुली छूट दी कि आदमी नमाज़ पढ़ता जाए पढ़ता जाए पढ़ता जाए, अगर फजर आने का खदशा हो जाए तो एक रकात पढ़ के अपनी नमाज़ ख़त्म कर लें। तो इसे मालूम हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुली छूट दे रहे हैं, आदमी चाहे फजर तक नमाज़ पढ़ सकता है। लेकिन ख़ुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल यही 11 और 13 का था। तो अगर कोई आदमी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल करना चाहता तो करें, नहीं अगर कोई आदमी एक्स्ट्रा रकात पढ़ना चाहता तो करें, दोनों के लिए छूट है, इसमें इख्तलाफ और लड़ाई झगड़े के लिए कोई गुंजाइश नहीं है। अब यहाँ पर ऐसा मसला हो गया, ईमान और निफाक का मसला हो गया, 8 रकात पढ़ने वाले और 20 रकात पढ़ने वाले, दोनों गोया के मारा कहाँ हैं, ये तरफ तलवार रखें ये तरफ तलवार रखें, 8 कह दे तो ये मार देंगे, 20 कह दे तो ये मार देंगे। इस हद तक मसला पहुँचने की वजह यह है कि यहाँ पर सही ढंग से इल्म नहीं सिखाया गया,
सही ढंग से मसाइल को समझने का तसव्वुर नहीं दिया गया। अजीज दोस्तों, हमारे इस्लाम में दो मसाइल, एक है अकीदे की मसाइल, एक है फिक्ही मसाइल। एक है अकीदे की मसाइल, एक है फिक्ही मसाइल। आप सहाबा, ताबईन, तब ताबईन, उनके पूरे जनरेशन में गौर करेंगे तो क्या इख्तलाफ से खाली था? नहीं, इख्तलाफ था। आप ये जान लीजिए, जितने इख्तलाफात हमारे पास है उनके पास भी उतने इख्तलाफात थे, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल मुख्तलिफ थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबके लिए नबी हैं, और आपका मुख्तलिफ अमल करना ये सबके लिए दलील है। आदमी किसी भी एतबार से कर लें, अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ही अमल करते तो हो सकता लोगों को दिक्कत पहुंच जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरवाजा खोला, जैसे भी आदमी अमल कर ले, लेकिन हदीस के मुताबिक हो तो चलेगा काम। तो हमारे पास अकीदे के मसाइल हैं, फिक्की मसाइल हैं, और ये फिक्की मसाइल में हमेशा से इख्तलाफ रहा और क़यामत तक इख्तलाफ रहेगा, लेकिन अकीदे के मसाइल में इख्तलाफ नहीं था। हम देखते हैं सहाबा, आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा, अब्दुल्लाह बिन उमर इब्न अब्बास, ये सहाबा के उलमा थे, इनके पास मसाइल में इख्तलाफ पाया जाता है। जाबिर बिन अब्दुल्ला कहते हैं कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को असर के बाद दो रकात नमाज पढ़ते हुए देखा। माई आयशा कहती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस दिन खास पढ़ा, वरना असर के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज नहीं पढ़ते। अब जाबिर बिन अब्दुल्ला नमाज पढ़ते थे। तो देखिए, मसाइल में इख्तलाफ मौजूद था और क़यामत तक रहेगा, लेकिन अकीदे में कभी भी सहाबा ने इख्तलाफ नहीं किया। इतना इख्तलाफ है, लेकिन जब खवारिज निकल आए, पूरे सहाबा मिलकर खवारिज की मुखालफत की, कोई एक सहाबी ऐसी नहीं थे जो खवारिज के साथ थे। उसके बाद दूसरे फिरके, कदरिया एक फिरका निकल आया, फिरका मुस्तकिल फिरका, माबद अल जोहनी ने इस फिरके को शुरू किया था। ये सहाबा मौजूद थे, सहाबा जो इख्तलाफ करते हैं दूसरे मसाइल में। जब माबद जोहनी ने कदरिया का वो मसला पेश किया, कोई उसके साथ नहीं है। तो जब मसला अकीदे का था, सहाबा समझ सकते थे कि यहां पर इख्तलाफ गुंजाइश नहीं है, यहां पर इख्तलाफ जायज नहीं है, नहीं हो सकता है। और ये फिक्की मसाइल है, अगर दलील हो तो इख्तलाफ मुमकिन है। बहरहाल ये बड़ा ही इल्मी मसला है, इसके अंदर मैं ज्यादा तफसील में जाना नहीं चाहता, क्योंकि इसको समझने के लिए इल्म चाहिए। मैं मुख्तसर आपको बता देता हूं, मसाइल में इख्तलाफ होना होगा और क़यामत तक होते रहेगा। लेकिन याद रख लीजिए, इसे बुनियाद बनाकर लड़ने वाले बेवकूफ़ हैं। इसे बुनियाद बनाकर ये समझना कि फलां आदमी वो अलग फ़िरके वाला है, मैं अलग फ़िरके वाला हूँ, हम दोनों का ईमान अलग है, हम दोनों के नबी अलग हैं, ये समझना इंतहाई जहालत है। और कितना अच्छा होगा, कितना अच्छा होगा कि ऐसे मसाइल उलमा के हवाले कर दें, है ना। और हमारी जिम्मेदारी है कि हमारे माशरे में दीन के एक्सपर्ट्स मौजूद हों, उन्हें हम बनाएं, उनके पास ये मसाइल दे दिए जाएं और वो इसका फैसला सुनाएंगे, हम अमल करते जाएंगे। लेकिन आज हम देखते हैं कि हर आदमी फतवा देता है ना, हर आदमी गोया के रेडीमेड फतवे पैकेट में रखा है, ठाठा के देता, ले लो भाई फतवे, वो पूछो मसला दे। इनको एक लफ्ज भी अरबी नहीं मालूम, कभी भी इन्होंने जिंदगी में कुरान नहीं पढ़ा है, अगर कुरान पढ़ा तो उन्हें परेशानी होती, उतनी गलतियां करते हैं कुरान में, ठीक है। ऐसा आदमी आप देखते हैं कि फतवे, रेडीमेड फतवे देते जाता है, देते जाता है, देते जाता है आदमी, और दकीक मसाइल में फतवे देता है। और उसके बाद ताज्जुब की बात क्या है, इसके पीछे उम्मत चलती है, इन्हें इमाम मारकर चलती है उम्मत, और ये चंद दिनों के बाद एक अलग फिरका लेके निकल जाता है ना। ऐसे हमारे यहाँ फिरके मल्टीप्लाई होते रहेंगे अजीज दोस्तों, अगर हमने सही मनहज को इख्तियार नहीं किया, सही मेथोडोलॉजी को इख्तियार नहीं किया, ऐसे फिरके जरूर मल्टीप्लाई होंगे। अल्लाह के लिए मसाइल जब इख्तलाफी फिकी मसाइल आए, उलमा के हवाले कर दें, जो इसे पढ़े हैं, इस सब्जेक्ट में वक्त लगाएं, उनके हवाले कर दें। अगर आप दलील समझने की ताकत रखते हैं तो आलिम से दलील पूछे आप, और दलील समझने के बाद उस पर आप अमल करें। और बाज लोगों को फतवा शॉपिंग में बड़ी जो है बड़ा मजा आता है, फोन करे फलां साहब आपकी राय क्या है, रख दी उनके पास गए, उन्होंने मदनी साहब बोले, मक्की साहब फलां बोले, उन्होंने फलां ये बोले, घुमाते रहते, और उसके बाद आखिरी में इन्हें जो पसंद है वो लेके अमल करते। याद रख लीजिए अजीज दोस्तों, आम आदमी को चाहिए कि आलिम से फतवा पूछे और पूछकर उस पर अमल करें। आलिम को कैसे चुनेगा, वो दो चीजें देखेगा। पहला ये देखेगा कि क्या इसके पास दीन है, ये दीनदार है, नमाज का पाबंद है, हराम हलाल में फर्क करता है, हराम से अपने आप को बचाए रखा है, ये देखेंगे आप दीन में। और उसके बाद ये देखिए कि इसके पास इल्म है या नहीं है। कैसे जांचेंगे, इल्म जांचने का तरीका ये है कि ये जो भी मसला बयान करता है, क्या ये दलील देता है, कुरान से मसला पेश करता है, हदीस से मसला पेश करता है, इससे पहले जो उलमा गुजरे हैं उनका जिक्र इसके जबान में है या नहीं है, ये चेक करेंगे आप। अगर है तो उसका माना यह है कि इसके पास इल्म है। तो ये दो चेक करने के बाद अगर आपने इसे मसला पूछ लिया, उसने आपको फतवा दे दिया, आप उस पर अमल करते जाइए, आपके लिए जेबा नहीं देता कि आप फतवा शॉपिंग करते फिरें। और अहले इल्म ने यहां तक कह दिया, अगर कोई आदमी ये फतवा शॉपिंग करता है, ये कुफर कर रहा है, क्योंकि दीन को अपने मतलब पे चलाने की कोशिश करता है। और अहले इल्म ने इसके लिए खास लफ्ज इस्तेमाल किया, कदीम किताबों में हम पढ़ते हैं जिसे जंदका कहा जाता है, जंदका,
काफिर कहने से एतराज करते थे, कहते थे जंदका, जो आदमी मसाइल को अपने एतबार से समझने की कोशिश करेगा ये जिंदिक हो गया, गोया के काफिर हो गया। तो ये इल्मी मसाइल में अल्लाह के लिए जिसके पास इल्म नहीं है वो इसमें सर नहीं डालें, बल्कि अहले इल्म के पास मसला पूछें और उस पर अमल करता जाएं। इसमें इत्मीनान और सुकून है और फितने नहीं बढ़ेंगे। अगर आप हर आदमी से पूछना शुरू कर देंगे जिसे आपने पूछा, आप पूछेंगे लेकिन कल आपको वो बड़ा मुफ्ती बन जाएगा और उसके बाद फतवे देते निकल जाएगा, जैसे आप देखते हैं। अल्लाह ताला उम्मत के हाल को दुरुस्त करें, आमीन या रब्बल आलमीन। जी सवाल ये कर रहे हैं कि कुरान के अंदर यहूद और ईसाइयों के ताल्लुक से, उनके अदियान के मुताल्लिक, उनके दीनों के मुताल्लिक तफसील आई है, क्या दूसरे मजहबों का भी जो है कुरान में जिक्र है? हाँ जिक्र है, जैसे अल्लाह ताला कहता है देखिए इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हादू वन्नसारा वस्साबीईन मन आमन बिल्लाहि वल्यौमिल आखिर वअमिल सालिहन फलहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम। तो अल्लाह ताला देखिए इधर यहूद का जिक्र करता है, नसारा का जिक्र करता है, साबीईन का जिक्र करता है। साबीईन एक ऐसा मजहब था जिसके मानने वाले खुदा का इनकार करते थे, उनके पास कोई मजहब नहीं था, शुत्र बेमहार थे। और अल्लाह ने कुरान में आग की इबादत करने वालों की तरफ इशारा किया, चांद की इबादत, सूरज की इबादत करने वालों की तरफ इशारा किया, ये सब मौजूद हैं। लेकिन ये लोग मेन स्ट्रीम लोग नहीं हैं, मेन स्ट्रीम लोग नहीं। मेन स्ट्रीम में कौन है? यही यहूद नसारा है, इन्हीं पर अल्लाह ने टारगेट किया है, पूरा कुरान जो है इन्हीं पर टारगेट किया हुआ है और इन्हीं की इस्लाह करता है। इनकी इस्लाह हो जाए तो आसपास के लोग बदल जाएंगे, कोई ये जो है मसला नहीं है। इन्हें जो है समझाना कोई बड़ी बात नहीं, इन्हें आप अच्छे अखलाक दिखाएंगे तो मान जाएंगे, है ना। आप किसी भी आप गैर मुसलमान हिंदू भाई है, आप अच्छे अखलाक से पेश आइए, वो आपके दीन को मान जाएगा, कोई दिक्कत नहीं उसे। आप बड़ी तफसीली बहस करने की जरूरत नहीं है, आप वही एक ईसाई के पास जाइए, यहूदी के पास जाइए, वो भी उसके अच्छे अखलाक दिखाएगा आपको। तो यहां पर मसला इल्मी बन जाता है, आपको यह साबित करना पड़ता है कि तू जिस दीन में गलत है, तू जिस दीन को मानता है वो मुहर्रफ दीन है। और अल्लाह ने हमारे दीन के अंदर ऐसे जबरदस्त दलाइल, ऐसे बराहीन रखे हैं, सुभान अल्लाह। हम मुसलमान ये जो खजानों को रख के गफलत में पड़े हुए हैं, हमको चाहिए कि इन खजानों को निकालें और लोगों के सामने पेश करें, इस पर जो है लोग अपने पैसे लगाएं। कहाँ लगाते हैं हमारे लोग पैसे? दीनी दावत के काम में नहीं लगाते, दूसरे कामों में, बेकार कामों में लगाते हैं। इसमें लगाना चाहिए कि दीन की तरक्की हो, दीन को समझाने वाले ज्यादा हों, और जो दीन पढ़ते हैं उन पर खर्च करना चाहिए, और दीन जो बोलते हैं उन पर खर्च करना चाहिए, ताकि ये सिलसिला जारी रहे। हमारे पास खजाने हैं अजीज दोस्तों, हम उम्मत मुस्लिमा, अल्लाह ने हमको इज्जत दी दीन की वजह से। उमर बिन खत्ताब का कौल याद रखिए, उमर बिन खत्ताब कहते थे कि हम लोग अनपढ़ लोग हैं, हमें अल्लाह ने इज्जत दी दीन की वजह से, हमें अल्लाह ने इस वजह से इज्जत दी नहीं कि हम अरबी जबान बोलते हैं, या फिर हम अरब में रहते हैं, या फिर हमारे बस्ती में फलां फलां चीज है। नहीं नहीं, ये दूसरे लोगों के लिए, दूसरे लोगों के लिए इज्जत उनके बस्ती में जो पैसे हैं उसकी वजह से, लेकिन उम्मत मुस्लिमा के लिए इज्जत दीन की वजह से। अल्लाह ने हमको ताकत, बढ़ोती जमीन में दी है, सब कुछ दीन की वजह से दी। तो हम जब तक दीन पकड़े रहेंगे, सारी दुनिया वाले हम कुछ भी नहीं कर सकते। जब हम दीन छोड़ देंगे, वही होगा जो आप देख रहे हैं, दर दर की ठोकरें खाएंगे। आपको कभी अमेरिका वाला आएगा, आपको जलील करेगा, आपको इज़राइल आएगा, वो जलील करेगा, सबके पास आप जलील होते रहेंगे, क्योंकि आपने असल इज्जत वाली चीज़ को छोड़ दी, जिससे आपको इज्जत मिलनी थी उसे आपने छोड़ दी। तो अजीज दोस्तों, अल्लाह से हम दुआ करते हैं कि हम और आपको दीन की समझ दे और दीन के इल्म को फैलाने की तौफीक बख्शे। वल्लाहु आलम। सवाल ये कर रहे हैं कि अगर आदमी रमज़ान के महीने में एक फ़र्ज पढ़ता है तो 70 फ़र्ज का जिक्र आया हदीसों में, तो नेकियां बढ़ चढ़ाकर अल्लाह देता है, और अल्लाह ताला का कानून है कि अल्लाह को अगर कोई नेकी पसंद आ जाए, बढ़ चढ़ाकर 70 से भी ज़्यादा, 700 से भी ज़्यादा देता है। ये अल्लाह, जैसे अल्लाह कुरान में कहता है मثل الذين ينفقون في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله واسع عليم والله يرزق من يشاء بغير حساب। कि अल्लाह के राह में अगर कोई नेकी करता है तो उसकी मिसाल एक दाने जैसी, एक दाने के अंदर से निकले 10 दाने और एक एक दाने से निकले 10-10, तो नेकियां बढ़ती जाती हैं, अल्लाह का कानून है, और अगर अल्लाह चाहे तो और बड़ा कर दे सकता है। लेकिन याद रख लीजिए, गुनाहों में गिनती नहीं है, नेकियों में गिनती है, गुनाहों में गिनती नहीं है। गुनाह बड़े होते हैं,
गुनाह पुख्ते होते हैं, समझे आप, गुनाहों में गिनती नहीं, एक नेकी, दो नेकी, तीन नेकी कह सकते आप, एक गुनाह दो गुनाह नहीं कह सकते, गुनाह पुख्ते होते हैं, है ना। ये लकड़ा है, इसे मैं मार रहे हैं, हम लोहे से मार रहे हैं, फर्क है नहीं है, लोहा लकड़ा फर्क है। उस तरीके से गुनाह में आप उसकी क्वालिटी बढ़ती है, उसके अंदर जो है वो बड़ा होता है, उसमें गिनती नहीं होती, तो इस वजह से आप गुनाह गिन नहीं सकते। अगरचे के बाज़ अहादीस में गुनाहों को गिना गया है, गुनाहों को गिना गया, वहां पर असल में नेकियों को समझाने का मकसद था, नेकियों को बयान करने का मकसद था, गुनाहों की गिनती बयान करना मकसद नहीं था। वल्लाहु आलम। सवाल ये कर रहे हैं कि मरियम अलैहिस्सलाम हम कहते हैं, अलैहिस्सलाम ये तो हम अनबिया के लिए कहते हैं, तो फिर क्यों मरियम अलैहिस्सलाम कहते हैं जबकि वो नबियाँ नहीं थी, औरतें नबी नहीं हो सकती, सही बात है, लेकिन ये कहाँ से हमको मालूम हो गया कि अलैहिस्सलाम हम कहें तो सिर्फ अनबिया को कहें। मैं कह सकता हूँ नदीम अलैहिस्सलाम, कोई हरज नहीं जी, मैं कह सकता हूँ कि जो अली अलैहिस्सलाम, कोई हरज नहीं, अलैहिस्सलाम से मुराद उन पर सलामती हो, ये अनबिया ही के लिए कहना चाहिए, इसकी कोई दलील नहीं, हम किसी के लिए भी कह सकते हैं, किसी के लिए भी कह सकते हैं, लेकिन हमारे पास गोया कि एक ट्रेंड बन गया है, एक ये बन गया है कि हम जब भी अलैहिस्सलाम कहते हैं अनबिया के लिए कहते हैं। अब देखिए जिब्राइल अलैहिस्सलाम कहते हैं, है ना, नबी थे तो नबी नहीं थे, तो अलैहिस्सलाम हम किसी के लिए भी कह सकते हैं, रज़ी अल्लाह किसी के लिए भी कह सकते हैं, कोई हरज नहीं, अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह आ गए जी, कोई मसला नहीं, लेकिन हमारे पास एक ये बन गया है कि किस तरह बन गई है कि जब भी हम रज़ी अल्लाह कहते हैं तो सहाबा के लिए, अलैहिस्सलाम कहते हैं तो अनबिया के लिए, सही बात है, लेकिन इसे हटकर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई हरज नहीं, वल्लाहु अलम। लेकिन इस्तेमाल करते वक्त सामने वाले को देख लें, कहीं वो साहब जो है फलां को नबी ना समझ लें, है ना जी, ये भी मसला है। हमने कहा कि आकिल और रहमान अलैहिस्सलाम, तो सामने वाले आकिल को नबी समझ जाएं तो फिर मसला है, तो मौका महल के लिहाज से इस्तेमाल करें, वल्लाहु अलम। ख़त्म कर लेंगे मजलिस। सुभानअल्लाह व बिहम्दिही, सुभानकअल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।